क्या आपको पता है हमारा तकिया भी एक अलार्म का काम करता है? अब आप सोच रहे होंगे कैसे? तो आज मैं आपको बताता हूं। वो ऐसे कि जब हम रात में सोने जाते हैं, तब हम अपने तकिए को बोल दे कि मुझे आप सुबह 4 बजे उठा देना। फिर आप देखेंगे कि आपकी नींद दूसरे दिन ठीक 4 बजे खुलेगी। अगर आपको विश्वास ना हो तो आप मेरा ये फॉर्मूला एक बार अपना कर देखें। फिर आप आकार कमेंट करें और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूले। धन्यवाद।